أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نعرة تكبير الله أكبر نعرة رسالة يا رسول الله نعرة مجلس کی ابتدا کے لیے اطلاعات اکرام پاک کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محمد باقر کو وہ آئے تاکہ باقاعدگی سے مجلس کا آغاز کیا جا سکے اللہم صلی علی محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد اعوذ باللہ eternal being. Allahu Samad. Allah is the sustainer for everything. Lam yalid wa lam yulad. He begot none, nor was he forgotten. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. And there is nothing comparable to him. صدق الله العلي العظيم صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد Friends of Imam Hussein al-Islam, although Imam Hussein was very small compared to the army of Yazid, he had many brave friends in Karbala who loved him as their Imam. And who sacrificed their lives in the cause of Islam on the day of Ashura. Hur bin Yazid al-Riyahi. He was one of the important people of Kufa and was a respected officer in the army of Ubaydullah ibn Ziyad. He had been ordered to keep Imam Hussein alayhi salam away from Kufa, and it was Hur who had diverted Imam alayhi salam to Karbala. Hur had never expected that the situation in Karbala would become so serious. He had thought that the people might listen to the message of Imam Hussein al-Islam and had not thought that they would harm him. On the night of Ashura, he approached Amr ibn Sa'd, the commander-in-chief of the forces, and asked him if the battle would definitely go ahead. Amr replied that the governor of Kufa, Ubaydullah, would not listen to any reason and was keen to kill Imam Hussein alayhi salam. That night, Hur paced in his tent, hearing the sounds of worship from the camp of Imam Hussein alayhi salam. He was unable to sleep because he realized that by taking part in the killing of Imam Hussein alayhi salam, he would commit a crime that would be surely earn him hell. On the morning of Ashura, he waited for the armies to gather. Mujahid bin Aws saw him trembling with emotion and asked, "What is the matter with you? I have never seen you act like this before. If I was asked who is the bravest warrior from Kufans, I would certainly mention you." Hur replied, "I see myself between hell and heaven. By God, I will not choose anything but heaven, even if I am cut to pieces and burnt.
Saying this, he turned his horse and galloped to the side of Imam Hussein's camp. Ur approached Imam Hussein and begged his forgiveness. Such was Imam Hussein's character that he said, "I forgive you, and God will also forgive you." Ur asked to be allowed to sacrifice himself first, since it was him who had first resisted him. Ur was one of the first martyrs to be killed on the day of Ashura from the army of Imam Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم قرآن ہے قصیدہ اولاد مصطفیٰ کا Shabir ki gulam
जमीन का ये सिला है पाया तुझको अलम मिला क्या बात। आज ये मर्जी इलाही है। वाह वाह वाह। आज कुदरत
को मुस्कुराना है। दरअसल क्या है बात है, कुंभ को कुंभ के मैदान में सरे निम्बर, कुंभ के मैदान में सरे निम्बर दीन अकमल तुम्हें कराना है। सुन के बोले नबी मुनादी करानी है, सुन के बोले मुनादी करानी है, तिबली तुम जरा बुझानी है। मैं नहीं कहता हुक्मे रबी रबी का उसी का ये काम कमाना है। क्या है बात, जाने वालों पलट के आओ, आने वालों कदम उठा के आओ। माशाल्लाह, कुंभ के मैदान में मोहम्मद ने सबको कुछ खुदा का सुनाना है। अपनी मर्जी का कुछ नहीं कह लिया। निकली हाए बशर को होई इतला कुम सब को जाना है, वहां पर मुंतजर मोहम्मद ने राजी कुफियाना बताना है। राजी कुफियाना बताना है, पीछे वालों कर्म हो चेहरा उनका सजाना है। माशाल्लाह, आज वली भी उठेगा चल सबसे दूसरी बोलो अल्लाह सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखो आप क्या रसूल कहता है, ये भी अंदाज दिख बनाना है, जाने क्या राज है खुदा का जो मोहम्मद ने फिर बताना है। जाने के हमको जल्दी थी फिर यहाँ खेमों को लगाना है। 3 दिन में रात बीत गई नजर नहीं आई, हर तरफ जिक्र सुबाना है, कहती है इंतजारी की घड़ियां, किस कदर सब्र अजमाना है। कम से कम मैं इसी तरह गुजरी, कभी हंसता कभी जलाना है। बब से खामोश बैठे रहो, कहां कहना है बात मुसलमता है, कुछ सुबाना है। सहाबा ने होली होली कुछ कहना है, मुस्तफा से अर्जी रहनी है। कुछ सोच जरब के कमी में, कुछ तो सोचे गजब है गर्मी है, गर्म सेरा में जुलहाना है। 5 वक्त की नमाज हमने पढ़ ली, अली ना क्या के बादल बेकार हो गए। क्या बात है, ये कहां मेरा वाह वाह वा, वा, बड़ी गल कर रही है, बड़ी गल है। 5 वक्त की नमाज हमने पढ़ ली, अली ना क्या बिलाल का दिल में रखी, तो जन्नत की नाव तो दोस्त की लाजमी होगा। नारे हैदरी, हाँ जी साहब तुम्हारे फतवा लग जा है اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ذکر خدا کو اعلی بنا دیا، بے نام تھی کربلا اس کو معلی بنا دیا، حسین نے ذکر خدا کو اعلی بنا دیا، بے نام تھی کربلا اس کو معلی بنا دیا، سوچو کہ کتنا پاکیزہ ہے خون حسین، سوچو کہ کتنا پاکیزہ ہے خون حسین، جب گرا خاک پہ تو خاک کو شفا بنا دیا۔ بجایا چراغ تو پھیلی ضیا محبت کی، اندھیری شب میں اجالا نماز پڑھتا ہے، بجایا چراغ تو پھیلی ضیا محبت کی، اندھیری شب میں اجالا نماز پڑھتا ہے، کل انبیاء جہاں مل کر وضو نہ کر سکے وہاں حسین اکیلا نماز پڑھتا ہے۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد. نیکیوں محمد ہے علی کو دنیا کے درباروں میں ہے، ڈھونڈے کیوں محمد ہے علی کو دنیا کے درباروں میں ہے، ڈھونڈے کیوں محمد کے درباروں میں ڈھونڈے کیوں محمد ہے علی کو دنیا کے درباروں میں، مدح علی دیکھیے جب قرآن کے سارے پاروں میں، مدح نعرہ حیدری اب تو علی کو دے دو علم، شہنے لگے جبریل نبی سے، اب تو علی کو دے دو علم، کہنے لگے جبریل نبی سے، اب تو علی کو دے دو علم، فتح نہ ہوگی جنگ خیبر، فتح نہ ہوگی جنگ خیبر، دم ہی نہیں فراروں میں، فتح نہ ہوگی جنگ خیبر، لاکھوں سجدے ہم نے دیکھے چاہے گھر ہو یا مسجد، لاکھوں سجدے ہم نے دیکھے چاہے گھر ہو یا مسجد، لاکھوں سجدے ہم نے دیکھے چاہے گھر ہو یا مسجد، سجدہ کوئی کر کے دکھا دے تیروں کی بوچھاروں میں، سجدہ کوئی تیروں کی بوچھاروں میں، روتے ہیں شبیر پہ جب ہم کفر کے فتوے دیتے ہو، روتے ہیں شبیر پہ جب ہم کفر کے فتوے دیتے ہو، روتے ہیں فتوے دیتے ہو، پہلے کہو تم ان سے کافر روتے تھے جو گارا، پہلے کہو تم ان سے کافر، آئے تو ہونے کو میں زمانہ علیہ السلام اور خلوص مان تر سلام اللہ کمال صاحب دیکھ تو بلیت دیکھ پھر بھی سوال
रोते हैं शबी पे जब हम कुफर के फतवे देते हो, रोते हैं शबी पे जब हम कुफर के फतवे देते हो, पहले कहो तुम उनको काफिर, पहले कहो तुम उनको काफिर, रोते थे जो गारों में, पहले कहो तुम उनसे काफिर। दो दिन पहले मैंने पढ़ा था इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में क्या करीना मेरे हुसैन का है, लेकिन आज का मेरा रवान है वैसे एक सीधा सेम ही है, लेकिन इसकी शायरी और है। ऐसा रुतबा मेरे हुसैन का, ऐसा रुतबा मेरे हुसैन का है, ऐसा रुतबा मेरे हुसैन का है, ऐसा रुतबा मेरे सवाल।
मिसरा और आपकी जहमत इमाम, जिसमें अल्लाह दिखाई देता God.
जाएंगे साकिए बज़्म खुम तेरी सरकार में हम गरीबों के दिन भी गुजर जाएंगे साकिए बज़्म खुम सलवात بسم الله الرحمن الرحيم
सलवात अल्लाह मोहसिन आजम तेरा दम भरते रहेंगे मातम तेरा अल्लाह की कसम हम करते रहेंगे तू लाख पर्दे में छुपे यज़ीदी लानत तेरी तस्वीर पे हम करते रहेंगे जिसकी रगों में बनी हूँ अमिया का खून हो उसका कहाँ है काम कहे या अली मदद जिसकी रगों में बनू उमैया का खून हो उसका कहाँ है काम कहे या अली मदद अकमल हुआ है दीन भी हैदर के नाम से मोमन का है काम कहे बाद सलाम या अली मदद दामन अक्ल को जो चाक नहीं कर सकता वो कभी नूर का इदराक नहीं कर सकता बुग्ज़े हैदर है निजासत निजासत ऐसी आबे जमजम भी जिसे एजाज मुस्तफा में शरीयत खड़ी रही दरवाजाए बतूल पे रहमत खड़ी रही पुश्ते नबी पे सजदे में आकर चढ़े रसूल बैठे रहे हुसैन इबादत करी रही जब खुदा को पुकारा अली आ गए जब अली आ गए जिंदगी आ गई जब खुदा को पुकारा अली आ गए जब अली आ गए जिंदगी आ गई जिंदगी बंदगी रोशनी आ गई मौत इनके महीबों को आती नहीं जाए तो फिर बच के जाती नहीं मौत इनके महीबों को आती नहीं आ भी जाए तो फिर बच के जाती नहीं मौत से क्या खतर मौत का क्या हज़र इससे बचना भी क्या आ गई जब खुदा को पुकारा अली आ गए जब अली आ गए जिंदगी आ गई तेरी मसनद पे रहूं को बटला दिया नाइबे मुस्तफा मजहरे किबरिया तेरी मसनद पे लहरों को बटला दिया नाइबे मुस्तफा मजहरे किबरिया तू अलियो वसीयो नबी ही रहा मंजलत में तेरी ना कमी आ सकी वलियो वसीयो नबी ही रहा मंजलत में तेरी ना कमी आ सकी गम के सरशार और तवल्ला में मसरूफ थे जानते जी न थे नफरत और दुश्मनी गम के सरशार
और तब अल्लाह में मसरूफ थे, जानते ही न थे नफरत और दुश्मनी। ये तबर्रा बिवल्लाह क्या चीज है, ये तबर्रा बिवल्लाह क्या चीज है, हमको अलियार से दुश्मनी आ गई। को पुकारा जब अली आ गई, जिंदगी आ गई, मसल के इश्क में मांगना भी ऐब है। मैं भी खामोश था, वो भी खामोश थे, मसल के इश्क में मांगना ऐब था। मैं भी खामोश था, वो भी खामोश थे, उनको सब है खबर इसलिए चुप हूँ मैं, उनको सब है खबर इसलिए चुप हूँ मैं। क्या हुआ आँख में गर नमी आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए दुश्मन जिंदगी आ गई। खुंस देना मुवद की एक शर्त है, और न देना भी मिसले फिदक है गुनाह। देना मुवद की एक शर्त है, और न देना भी मिसले फिदक है गुनाह। हक के सादात जहरा के मकरूज से, हक के सादात जहरा के मकरूज से, जब तबर्रा सुना तो हंसी आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। क्यों ना रोए वो किस्मत को अपनी सदा, जिनका पूरा मुकद्दर है लानत सदा। क्यों ना रोए वो किस्मत को अपनी सदा, जिनका पूरा मुकद्दर है लानत सदा। जिनकी किस्मत में अपने ही आमाल से, जिनकी किस्मत में अपने ही आमाल से, बिनते अहमद की नाराजगी आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। गुस्ले मैयत न कहना मेरे हुस्न को, उजले मरबूत को मत सपन नाम दो। उसले मैयत न कहना मेरे उसल को, उजले मरबूत को मत सपन नाम दो। मैं चला हूँ अली से मुलाकात को, मैं चला हूँ अली से मुलाकात को, जिसकी थी आरज़ू वो घड़ी आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। इश्क हैदर में फिरते थे शामो सहर, उनके मद्दाह हैं सारे जिन्नो बशर। इश्क हैदर में फिरते थे शामो सहर, उनके मर्दार हैं सारे जिन्नो बशर। उनकी आवारगी का सफर देख कर, उनकी आवारगी का सफर देख कर, जेन में फिक्र आवारगी आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। जिब्राइल और कुंबर से क्या मुंह हसर, दर तेरा छोड़
कर कोई जाता नहीं, जिब्राइल और कंबर से क्या मुनहसर, दर तेरा छोड़ कर कोई जाता नहीं, जो गुलामी का तेरी मजा पा गया, जो गुलामी का तेरी मजा पा गया, रास जिसको तेरी नौकरी आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई, जिंदगी बंदगी रोशनी आ गई, जिसका मौला हूँ मैं उसका मौला अली, जब नबी ने कहा दीन कामिल हुआ, जिसका मौला हूँ मैं उसका मौला अली, जब नबी ने कहा दीन कामिल हुआ, मरहबा रब्बी राजी हुआ, मरहबा मुस्तफा रब्बी राजी हुआ, जिसको आना था आयत वही आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। अच्छा एक जी सलवार पढ़ो जी मोमना एक बजे सुना है साहब ये कौले रसूल है,
अली के इश्क से दामन बचाएगा, काबे भी नहीं मरे तो जहन्नम में जाएगा। सोचो तो हर वली की कमाई अली अली। अगर सारी कायनात मौला फरमाते ने कि अली और वली अल्लाह के मुतफिक हो जाती ना, तो अल्लाह ने जहन्नम नहीं सी बनाई, जहन्नम बनाने की जरूरत नहीं सी पैनी। सोचो तो हर वली की कमाई अली अली, समझो तो है दिलों की सफाई अली अली। हो जाए सर्द नारे जहन्नम खुदा गवा, दिल से कहे तो सारी खुदाई अली अली। जो हमने किया है मौला से पैमान नहीं बदला करते, जो हमने किया है मौला से उनसे कैसी सुधरता है। एक सवाल पढ़ो
सुधरता है, इबलीस भी डरता हो इससे, कब वो इंसान सुधरता है। दरवाजा ज़हरा का जलना इस बात को साबित करता है। बदल सकते हैं मगर हैवान नहीं बदला करते, बात अटल है हम अपना ईमान नहीं बदला करते। जो हमने किया है मौला से पैमान नहीं बदला करते। नारायण तकबीर, नारायण रसाल, नारायण हैदरी, मैं शर्मी मरीदों से ये कुछ भी नहीं, मैं शर्मी मरीदों से कुछ भी कहेंगे, हमें खुद अपनी पड़ी है, हमें खुद है परेशान, तुम्हें अपनी। मैं शर्मे मरीदों से कुछ पीर कहेंगे, हम खुद है परेशान, तुम्हें अपनी पड़ी है। आगे क्या इन्हें आगे ने जाए तो कहां जाए, कि हक छीना था जिसका, वही बीबी खड़ी है। शर्मे मरीदों से कुछ पीर कहेंगे, हम खुद हैं परेशान, तुम्हें अपनी पड़ी है। जाए तो के जाएंगे, हक छीना था जिसका, दरवाजे जन्नत पे वही बीबी खड़ी है। सलात पढ़ो गंदाज ला, मैं तो वल्ला से तवल्ला का भरम रखता, नम रखता हूँ। दिल की कुव्वत के लिए जिक्र खुदा से पहले या अली कह के मुसल्ले पे कदम रखता। हाय
انداز دا سدے دا میں کو مستر ایک شیر سیدھے دا ایک دو بند قبلہ صاحب شاہ صاحب کہہ دیا ماشاءاللہ اے ناز میں کو ہن پیر بارا ਸ਼ਾਮ ਸਰੇਂ ਦੇ ਨੀ ਫਿਜ਼ਾ
ਜਿਹਦੇ ਮੋੜ ਹੋਣ ਬਹੁਤ ਤੰਗੇ ਹਰ ਮੋੜ ਤੇ ਲੱਗਦੇ ਨੌਂਗੇ ਦੇਵੇਂ ਦਾ ਫਤਰ ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਰੰਗੇ ਉਹ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮੀ اسد نقوی صاحب کو وائے نوجوان کے بارے میں یہ تاج کے پیش کرنا ترسل ہوا اللہ صلی اللہ محمد علی محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا حیدر رائے ظہور امام زمان علیہ السلام اور خلوص و ترسل ہوا بھر بھر کے جام الفت حیدر دیا بھر بھر کے جام الفت حیدر دیا کرو مشکل پڑے تو نام علی کا لیا کرو مشکل پڑے تو نام علی کا لیا کرو جب چاہتے ہو خلد میں اونچا ملے مقام سہرا کے دشمنوں پہ تبرہ کیا کیتی
कुरान दे नाल हुसैन
इमाम फरमाते हैं कि ये Oh!
الحمد لله رب العالمين
بارئ الخلائق اجمعين فاطر السماوات والارض الذي لم يتخذ صاحبه ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك والصلاه والسلام والتحيه والاكرام على النبي المكي المدني الهاشمي القبطلبي الفتحي القرشي التهامي سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا والطبيب نفوسنا ابي القاسم محمد ختم ہو رہا ہے تو کیا
अब इस दुनिया में इंसान नहीं आएंगे, या इंसान आएंगे तो उनकी हिदायत की जरूरत नहीं होगी। तो कुदरत ने आया कि इंसान भी आएंगे और हिदायत की भी जरूरत होगी। इसीलिए हमने रिसालत का सिलसिला खत्म किया है, हिदायत का सिलसिला खत्म नहीं किया। और उस हिदायत के मरहले की तरफ मुतवज्जे करते हुए पैगंबर खातम हुजूर सरवर कायनात फख्र मौजूदात मदन सबा मोहम्मद इरशाद फरमा रहे हैं कि तारिकुन फीकुम सफलै, मैं तुम्हारे दरमियान दो गिरा कदर चीजें छोड़ रहा हूं, किताब अल्लाह है वही तो बैती, एक अल्लाह की किताब है दूसरे मेरी हिजरत और रहने भाई। माइन तमस्क तुम मेहमान मजलू बागी, जब तक तुम इन दोनों से मुतमस्क रहोगे हरगिज हरगिज मेरे बाद गुमराह नहीं रहे। वलई अख्तलिका हत्ता यलिदा अलैय अलहौज, और ये दोनों चीजें भी एक दूसरे से अलग नहीं होंगी यहां तक कि मेरे पास हौज कौसर पे वारी हो जाए। तो पैगंबर ने अपने बाद जिन चीजों को हिदायत का जिम्मेदार करार दिया उनमें एक का नाम कुरान है, दूसरे का नाम अहले बैत। अहले बैत जिनकी विलायत हमारे ऊपर फर्ज की गई, कुरान जिसे हमारी हिदायत और हमारी रहनुमाई के लिए इस कायनात में भेजा गया, दो चीजें एक कुरान और एक अहले बैत। कुरान भी हमारे लिए हादी है और अहले बैत भी हमारे लिए हादी है। कुरान की जिम्मेदारी भी हिदायत करना है, अहले बैत की जिम्मेदारी भी हिदायत करना है। लेकिन ऐसी जाने गिरामी हिदायत के दो तरीके होते हैं, हिदायत के दो तरीके होते हैं। एक तरीका यह होता है कि मैं हुसैनी मिशन के सामने सड़क पर खड़ा हूं और किसी से पूछ रहा हूं कि मुझे ऊपर इमामबाड़े में जाना है, ये बताओ रास्ता कहां है। तो किसी ने मुझसे मोहब्बत की, अपनी जिम्मेदारी को निभाया और मुझसे ये कहा कि बस बहुत दूर नहीं है, सीधे चले जाइए, जरा सा घूम जाइएगा, बुलंदी की तरफ जाइएगा, फिर जरा सा मुड़ जाइएगा और आगे बढ़िएगा तो आपको इमामबाड़े का दरवाजा दिखाई देगा। तो जो आदमी वहां खड़ा खड़ा बता रहा है वो गलत बता रहा है कि सही, वो मेरी हिदायत कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उसने कहा सीधे जाइए, घूम जाइए, ऊपर की तरफ जाइए, फिर घूमिए, कुछ आगे बढ़िए तो आपको इमामबाड़े का दरवाजा दिखाई दे जाएगा। तो हिदायत ये भी कर रहा, लेकिन कब इसके कि मैं चलूं, कोई एक बंदे खुदा गाड़ी लेके आ गया, उसने जो मुझे सियाह लिबास में देखा तो वो पहचान गया। आप कुछ तलाश कर रहे हैं, मैं जी ऊपर का इमामबाड़ा ढूंढ रहा हूं, कहा गाड़ी में बैठ जाइए, चलिए मैं पहुंचाया गया। खड़ा खड़ा बता रहा
रास्ता दिखा देगा। उलमा कहते हैं जो बता रहा है उसे उसकी हिदायत को इरादतु तरीक रास्ता दिखाना कहा जाता है, और जो दिखा के ला रहा है उसकी हिदायत को ईशान इलल मतलूब कहा जाता है, मंजिल तक पहुंचा देना। तो रास्ता दिखाना भी हिदायत है, मंजिल तक पहुंचाना भी हिदायत है। कुरान भी हादी है, अहले बैत भी हादी है। कुरान कह रहा है रास्ता दिखाना मेरी जिम्मेदारी है, मंजिल तक पहुंचाना Thank you.
ये दोनों चीजें हमारी हिदायत के जिम्मेदार है, जिन्हें कुरान कहा जाता है, जिन्हें अहले बैत कहा जाता है। विलायत को जो इतनी अहमियत हासिल है कुरान के साथ, उसकी वजह यही कि कुरान है साबित, अहले बैत है नाजिक। कुरान का जो जी चाहे तो जुमा कर लीजिए, मगर अहले बैत के गुफ्तगु को इधर उधर नहीं किया जा सकता। कुरान साबित, आले मोहम्मद नाजिक। गालिबन परसों ही के गुफ्तगु में मैंने कहा कि कुदरत ने सीरत पेश करने के लिए हम जैसों की सीरत पर एतमाद नहीं किया, इसलिए कि वो जानता है कि अगर वो एक मुसलमान मेरे नबी की सीरत लिखने बैठेगा तो कुछ इतना बैठेगा कि जो लिखेगा उसको जब लोग पढ़ेंगे तो दूसरी किताब सामने आएगी, रंगीला रसूल। इसलिए मैं ऐसे लोगों पे इत्मीनान नहीं करूंगा जो पैगंबर की ऐसी सीरत लिखी। मैं खुद सीरत पैगंबर को अपनी किताब कुरान मजीद मजीद में महफूज रखूंगा, जो है मैं खुद नबी की सीरत को अपनी किताब में महफूज रखूंगा ताकि सुबह कयामत तक जिसे सीरत नबी पे अमल करने की जरूरत पड़े वो कुरान पढ़ता रहे, सीरत नबी पे अमल करता रहे। मगर इतना फर्क है, मैंने कहा ना फर्क है दोनों के अंदर, एक का काम है रास्ता दिखाने, एक का काम है मंजिल तक पहुंचाना। सीरत को जमा तो कर दिया कुरान ने अपने अंदर, मगर कुरान में जो भी है वो है जो नबी ने कहा या किया, जो नबी ने कहा वो कुरान में है, जो नबी ने किया वो कुरान में। और मुसलमानों के दरमियान कहने और कहने में कोई इख्तलाफ ही नहीं, इस्लाम के जितने भी फिरते हैं उनके दरमियान कहने और करने में कोई इख्तलाफ नहीं। नबी ने नमाज पढ़ने को कहा, कोई है जो कहने नहीं, मेरी नहीं कहा नबी नमाज, सब कहते हैं नबी ने नमाज पढ़ने को कहा, और नबी ने खुद नमाज पढ़ी कहा, हाँ बिल्कुल पढ़ी, कोई है जो कहता है कि नहीं पढ़ी। नबी ने रोजा रखा, हाँ रखा, और रखने को कहा, जी हाँ कहा। नबी ने हज किया, जी किया, और हज करने को कहा, हाँ हाँ कहा। हर एक मान रहा है, जो किया वो भी मान रहा है, जो कहा वो भी मान रहा है। तो मैंने कहा परवरदिगार जब तुझे सीरत रखनी थी तो जरा कहा तो कैसे कहा, किया तो कैसे किया, इसी के लिए था सलाम के लिए मोहम्मद वाले को, इसलिए कि मुसलमानों के दरमियान कहा और किया में फर्क नहीं है। सब मानते हैं ये कहा और सब मानते हैं कि ये किया, का फिर का फर्क वहां आ जाता है जहां कहा तो कैसे कहा की बात आती है और किया तो कैसे किया की बात आती है। हम क्या मतलब, हमने कहा पैगंबर ने कहा नमाज, पैगंबर ने नमाज पढ़ी कहा, पढ़ने को कही कहा, तो हमें भी नमाज पढ़नी है, कभी कोई पढ़नी है कसरों पढ़ते हम जो नमाज पढ़ ले तो कल नबी ने वो सब किया भी और करने को कहा भी। नमाज से पहले वजू किया भी और करने को कहा भी। अच्छा तो वजू करना है कहा, सबके सब पहुंचे वजू करने के लिए, आस्तीनों का जो उल्टा है वजू करना शुरू किया तो कोई यहां से यहां दौड़ रहा है और कोई यहां से वहां दौड़ रहा है, ठीक है ना। तो वजू करने को कहा उसमें कोई इख्तलाफ नहीं, वजू किया इसमें भी कोई इख्तलाफ नहीं। इख्तलाफ कहां हो गया, जब मुसलमान वजू करने जा रहा होगा तो कोई तय कर
साल के अरसे के बाद जब अमीरुल मोमिनीन तख्त खिलाफत पे आए और पहली नमाज जमा
अजीदान मुहतरम विलायत को परवरदगार आलम ने यह अजीम दर्जा इसीलिए दिया कि विलायत न सिर्फ सीनत पैगंबर का तहफ्फुज़ करती है बल्कि अपने उस साथी का भी तहफ्फुज़ करती है जिसे कुरान कहा जाता है, उसकी आयतों की भी हिफाजत जिम्मेदारी है अहले बैत ताहिरीन। तो कुरान वो है जो बताता है नबी ने क्या कहा और क्या किया, अहले बैत वो है जो बताते हैं जो कहा कैसे कहा, जो किया कैसे किया। तवज्जो है ना इसलिए कुरान के साथ आले मोहम्मद और आले मोहम्मद के साथ कुरान करीम, दोनों को हमें मजबूती के साथ दोनों के दामन को अपने हाथ पर रखना है ताकि हिदायतों का सिलसिला कहीं से रुकने न पाए, ताकि इंसान उस रास्ते पर बाकी रह सके जिसे मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का रास्ता कहा जाता है। अजीजों, जब इंसान इस अंदाज से आगे बढ़ता है तो वो मोमिन कहलाता है। जब इस अंदाज से आगे बढ़ता है जैसा फरमाने पैगंबर ने कुरान और अहले बैत से तमस्सुक, वो मोमिन कहलाता है। और मोमिन की शान क्या बताई गई है, मोमिन की शान क्या बताई गई है सुनिएगा जी। इरशाद होता है मासूम का, इत्तकू फिरासल मोमिन, मोमिन की चालाकी उसकी दानाई और उसकी बसीरत से बचते रहो। पैगंबर फरमाते हैं इत्तकू फिरासल मोमिन, मोमिन की दानाई बारीक बीनी फरासत और बसीरत से बचो, डरो।
अच्छा मौका मिल गया। तो उन्होंने मुखालफत शुरू की, अरे हमने रोजगार का काम किया है, ये तो आज आए हैं कल चले जाएंगे, इनका क्या भरोसा, कहा इनके साथ चले जा रहे। एक अख्तलाफ की कैफियत पैदा हुई कि हम तो है ही आप तो। अब हमारी अकलमंदी का तकाजा यह है कि हम यहां से कहीं और चले जाए। क्यों? इसलिए अगर यहां एक दिन में रखेंगे तो जो हमारे सामने है वो दूर के रख देंगे, क्योंकि हमारे मुकाबले में रखनी है ना, तो हम एक इंट एक रखेंगे वो दो इंट रखेंगे। लेकिन अगर उनको वाजे करना है कि उनका मकसद क्या है, उनके अंदर क्या है, तो फिर यहां पर चले जाए। चले गए, उन्होंने कहा हम इससे बेहतर बनाएंगे, ये कह रहे हैं हम यहां रहे, हम चले गए। अब महीना गुजर गया नहीं बना, साल गुजर गया नहीं बना, दो साल गुजर गया नहीं बना, कई बरस गुजर के नाम ही नहीं लिया जा रहा है। लोगों ने पूछा कि आपने तो कहा था कि वो क्या बनाएंगे, हम बनाएंगे, मगर आप कुछ कोशिश नहीं कर रहे हैं, तब का हमको बनाना कहां था, हमको तो उस मौलवी को यहां से मकसद करना था, ठीक है ना। तो असल मकसद कहां सामने, कब सामने आया, जब मैं हट गया। अगर मैं हटा होता तो मेरे इमाम भाई के मुकाबले में दूसरा इमाम माड़ा उससे पहले बनके तैयार होता। हट गया तो जो लोग करना चाहते थे वो सामने आ गया कि हम असल में इमाम माड़ा नहीं बनाना चाहते, हम तो उस बाहर के आदमी को भगाना चाहते। सुबह जो है मेरे दाने मोहतरम, अली ने अगर तलवार उठाई होती तो जो लोग बनाने दीन तख्त पे आए थे वो भी अपनी दीदारी का घरोड़ा फिरने लगते। अली ने कहा मैं किनारे जा रहा हूं ताकि तुम जो करना हो करो, बिना खामोशी का नतीजा था। अली ने आवाज दी, मैं सुना के खिलाफ, इस्तेखार के खिलाफ, कायदा के खिलाफ, इजमा के खिलाफ अभी तलवार नहीं उठाऊंगा, मगर बोला उठानी वो होगी। कहा अगर एक जगह उठाऊ तो तीन चीजों के तहत उसकी जिम्मेदारी मेरे सर आएगी। हमने कहा फिर क्या होगा, कैतनी देर रुकू कि यजीद शूरा से खलीफा बन जाए, ताकि हम अगर सही रास्ते पर चलना चाहते तो उस रास्ते को अख्तियार करें जो कुरान का रास्ता है, उस रास्ते को अख्तियार करें जो इबरते पहले बैत ताहरीन का रास्ता है, ताकि हम सही नजात मरहले की तरफ आगे बढ़ सकें। इसीलिए इन मोहब्बत को हमारे लिए बहुत ज्यादा अहमियत दी, बे इंडिया इस मोहब्बत के मोहब्बत के सिलसिले में ताकीद की गई। और हमारे हर मजहबी अमल को अगर कबूलियत का शरफ हासिल होना है तो बस इस मोहब्बत की बुनियाद पर, जिस मोहब्बत
अहले बैत कहा जाता है, विलायत अहले बैत कहा जाता है। हदीस में वारिद हुआ है कि अगर अल्लाह कयाम करे, नमाजें पढ़े, उतने दिनों तक जितने दिनों जनाब नूह ने अपनी कौम में तबलीग की है 350 वर्ष, अगर कोई बंदा उतने दिनों नमाजें पढ़ता रहे जितने दिनों जनाब नूह ने अपनी कौम में तबलीग की, उसने 70 हज पाप याद किए, 70 हज पैदल दिनों को रोजे रखे हो, सफा और मरवा के दरमियान मक्के में पहाड़ है कोहे कुबैस, उसके बराबर सोना और चांदी अल्लाह के राह में खैरात किया, माशाल्लाह, और सफा और मरवा के दरमियान बेगुनाह कत्ल कर दिया, रातों को नमाजें, दिनों को रोजे, कोई रबू कोई इसके बराबर सोना चांदी की खैरात, सफा मरवा 70 हज पाप यादा, सफा मरवा के दरमियान कत्ल हो जाना बेगुनाह मजलूम है ना, कितना अजर होगा इसका, कितना बुरा हाल है, कितना बड़ा शर्मिंदा है। नबी फरमाते हैं जन्नत की मोहब्बत, लेकिन ख्याल रखे अज़ीज़ान मोहतरम कि कोई ये न समझे कि मोहब्बत अहले बैत अगर हो गई तो फिर वो काफी है, अब नमाजों की जरूरत, रोजे की जरूरत, हज ज़कात की जरूरत नहीं। अगर ऐसा आपने सोचा है तो तय कीजिए कि आप में मोहब्बत ही नहीं है। आले मोहम्मद की मोहब्बत होती तो आप कभी ये सोचते ही नहीं कि इस मोहब्बत के बाद नमाजों की जरूरत नहीं, इस मोहब्बत के बाद हज ज़कात और हुम्स जिहाद की जरूरत नहीं, इस मोहब्बत के बाद आमाले खैर की जरूरत। आमाले खैर साबित करते हैं कि हमारे यहां विलायत है, और विलायत इस बात को साबित करती है कि जो हम कर रहे हैं वो कबूल बारगाह अहलियत है। सलाम अलैहि मोहम्मद, कभी डिवाइडर ना बना ये दरमियान, ये नमाजी ये मातली। अजीजों फिर मैं कहूंगा, मैं बाहर से आया आपकी खिदमत के लिए, कहा हाजिर हुआ हूं आपसे लड़ने झगड़ने या कोई ऐसी बात कहने के लिए जो आपको हुई नहीं, लेकिन एक ईमानी रिश्ता है हमारा और आपका। कुरान कहता है इन्नमल मुमिनून इख्वा, मोमिन दुनिया में जहां कहीं भी हो एक दूसरे का भाई, और उस बिरादराना रिश्ते की बुनियाद पर कहूंगा जिदान मोहतरम, इस किस्म की बातें असल में शैतान हमारे यहां पैदा करता है, ये नमाजी ये मातमी। दो बातें जो ही सामने आएंगी, कुछ लोग समझेंगे हम मातमी हैं हम इधर हो जाएं, कुछ लोग समझेंगे हम नमाजी हैं हम उधर हो जाएं। जो ही ये दो किस्म के अल्फाज हमारे सामने आएंगे, वही दिमाग में बात बैठेंगे कि कुछ फर्क है तो फर्क है, तो उनको उधर होना चाहिए हमें इधर होना चाहिए।
میں پیدا کرنا یہ مناسب نہیں، کہیں سے بھی مناسب نہیں، کہیں سے بھی مناسب. ہر آدمی مومن ہے، ہر آدمی اہل بیت کا چاہنے والا ہے، ہر آدمی کے اہل بیت کا طاہرین کا ماتمدار ہے. ہوتا یہ ہے کہ میں نماز پڑھتا ہوں، روزہ میری سمجھ نہیں آتا. نماز پڑھنی ہوگی تو رات رات کو پڑھ دوں گا، روزہ رکھنا ہوگا تو بھوک لگتی ہے مجھے، دن میں کئی مرتبہ زیادہ نہیں رکھ پاتا. یہ سال دیر اور رکھتا ہوں روزہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور وہ ایسا ہے ویسا ہے، انہوں نے کہا لو
किया। बहरहाल मैंने अपनी बात पहुंचा दी, बल्कि सरकार आपकी जिम्मेदारी है कि आप बताएं। लेकिन उन्होंने हमको समझाने की कोशिश की, टाल दिया। खैर वो बेचारा रोजाना उनको इदारे जाती है, नहीं जाता था पढ़ने के लिए, रोज आता था हमसे भी मिलता। कुछ दिनों के बाद मुझे जाना, मुझे नमाज दुआ पढ़ानी थी और अच्छा ही बोलना था मुझे, तो वही शख्स मेरे यहाँ आया रोज लाने ले जाने के। तो रोज ले आते और ले जाते रहे। एक दिन जब मैं वापस आ रहा था, क्योंकि नमाज के लिए जाना रहता था, वक्त कम रहता था, वापस आ रहा था, तो एक जगह मैंने कहा ऐसा है कि देखिए आप क्या है मुझे नहीं मालूम, मैं क्या हूं आपको, कहां मैं पाकिस्तान, हिंदुस्तान का, आप पाकिस्तान, आप कौन है क्या खबर, मैं कौन हूं आपको क्या पता। लेकिन देखिए रोज आप मुझे लेने आते हैं और रोज मैं आपके साथ मुतमईन होकर चला जाता हूं, जबकि ना आप मुझे जानते हैं ना मैं आपको जानते हैं। ऐसा क्यों है? कल नहीं तो मैंने इसलिए कि आपको इतना मैं जानता हूं कि आप कौन हैं और आप भी ये जानते हैं कि मैं कौन हूं। एक मोमिन की हैसियत से आप मुझे लेने आते हैं और एक मोमिनी की हैसियत से मैं आपके इतना करता हूं और आपके साथ चला जाता हूं। आप कहां ले जाएंगे मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपके चला जाता हूं, ठीक है ना। तो मैंने कहा जी हाँ। तो मैंने कहा कि कुरान ने मोमिन को मोमिन का भाई कहा है, मोमिन को मोमिन का भाई कहा है। हाँ बिल्कुल कहा है, आदमी पढ़ा लिखा था, ऐसा नहीं कि मैं पढ़ा लिखा जानता था सब। तो मैंने कहा वही भाई का रिश्ता मुझसे कुछ कह रहा है कि मैं आपसे कुछ कहूं अगर आप इजाजत दें। और देखिए मेरी बात का बुरा ना मानिएगा, अगर मेरी बात में कहीं से वजन महसूस हो तो मान लीजिए, और अगर वजन न महसूस हो तो बिना तकल्लुफ मेरे मुंह पे वापस कर दीजिएगा, मुझे जरा बराबर उसका दुख नहीं होगा कि आपने मेरी बात नहीं माना, ठीक है। उसके बाद एक तफसीली बात हुई जिसमें मैंने कहा कि देखिए आप सुबह से शाम तक तस्वीर लेके कहीं या अली या अली या अली या अली या अली, मैं हरगिज आपसे नहीं कहूंगा ये 24 घंटे या अली हो गए। लेकिन हदीस में जो एक उसूल कायम किया है कि जब एक मुसलमान मुसलमान से मिले हदीस में कहती है, तफसीर हदीस मैंने बयान की, इस वक्त नहीं बयान करूंगा इसलिए मौका नहीं है। हदीस में हदीस भी कहती है और कुरान भी कहता है कि जब एक दूसरे से मुलाकात करे तो उसमें किसी भी दरवाजे घर पे जाए तो सलाम करे, तो मुलाकात हो तो सलाम करे। मैं कह ये जो आप या अली मदद और पीर मौला अली मदद सलाम की जगह कह रहे हैं तो दो गलती हो गई। एक तो ये कि आप सलाम को खत्म करना चाह रहे अपने दरबार में बैठे, आप सलाम जो अपने खुदा और रसूल है उसे खत्म करना चाह रहे हैं, और दूसरी सबसे बड़ी खता ये हो रही है कि जिस अली ने कुरान और सुन्नत की हिफाजत के लिए जिंदगी एक कर दी उसका नाम लेके दर से कुरान और हदीस लिखा है। मकसद ये नहीं था और हमारा मकसद ये नहीं था, तो मैंने कहा जिन लोगों के सामने आप कहते हैं वो मकसद नहीं समझते, आपको पता है कि आपका मकसद ये नहीं है, मगर ये नौजवान जो आपके पीछे चल के कहने लगे हैं तो नहीं पता आपके क्या मकसद है। और खुदा की कसम अगर सलाम दरमियान से हटा उसके जिम्मेदार आप, आपने कुरान के हुक्म को रौंदा है, आपने कुरान पैगंबर अकरम के हुक्म को रौंदा है, उसी तरीके से आप ये भी कहते हैं अच्छा चलते हैं इंशाअल्लाह। कुरान कहता कर के लिए किसी से कोई वादा मत करना मगर कहना इंशाअल्लाह, तो आप खुदा से बढ़कर फैसला क्यों नहीं मानते? उनको उसको अली से मोहब्बत नहीं थी। अली ने तफसीली गुफ्तगू हुई, उसके बाद मैंने उनसे पूछा रास्ते में रोक दिया, मैंने कहा हम करीब आ रहे हैं लिहाजा रुक जाइए बात खत्म हो जाने दीजिए।
फिर मैंने पूछा आपकी बात समझ में आ गई, वरना है कुछ मेरी बात में कहा बोलाना है, मैं क्या कह रहा है। खुदा की कसम उस दिन से उस आदमी ने अपने को चेंज किया। तो अजीजो जज्बात में बह के कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए जो मजहब की तकद्दस को बर्बाद करे या हुक्म मजहब को मिटाने का सबब बने। तो है ना, हम और आप नहायत करने से उस अंदाज से जिस अंदाज से अहले कहते तायरीन ने दूसरे को करीब लाने की कोशिश की है, दूसरे को गुफ्तगू कर रहा था, वो बुजुर्ग के मोहतरम वजू कर रहे थे, वजू गलत था। हसनैन में हुमामैन इमाम थे, वो कहते कि इमाम है तो बुजुर्ग इंशाल्लाह उनके खिलाफ नहीं जाते, वो भी जानते थे कि इमाम है, लेकिन इमाम ने जो तरीका बताया, फरमाते हैं बुजुर्ग के मोहतरम हम दोनों भाई बैठ कर वजू कर रहे हैं। बुजुर्ग से कहा, बुजुर्ग मोहतरम हम दोनों भाई बैठ के वजू कर रहे हैं, आप जरा गौर से देखिए हम में से किसका वजू गलत है, आप जरा गौर से देखिए हम में से किसका वजू गलत है। अब जो इस बंदे खुदा ने गौर से देखा तो देखा दोनों में झगड़ा बराबर कोई फर्क नहीं है, एहसास हुआ मेरा ही वजू गलत था। क्या बच्चों हम तुम्हारे फरीजा है कि हम हुसैनी हैं और हम पैगाम हुसैन की जिंदगी के लिए काम करें, चाहे हमारे नमाजी अफराद हों चाहे हमारे मातमी अफराद हों। और ये तस्वुर ही दरमियान से खत्म कर दें कि ये मातमी है ये नमाजी, बल्कि मातमी नमाज पढ़ के बताए हम नमाजी हैं और नमाजी मातमदारी में शरीक होकर बताए कि हम मातमी। इसलिए नमाजी वो है जिसे मातमी होना भी चाहिए, हकीकी मातमी वो है जिसे नमाजी होना भी चाहिए। मजहब के अहकाम का उसे ख्याल नहीं तो वो हुसैन ही नहीं हो सकता, इसलिए तो हुसैन ने चलते हुए तीरों में नमाज पढ़ के बताया नमाज इतनी अहम है। अजीजो हम और आप नहीं समझते कि वक्त नमाज क्या चीज है, लेकिन अमीरुल मोमिनीन जिनकी विलायत का हम दम भरते हैं, जिनके नक्श कदम पे चलते हैं, परवरदिगार हमारे इस दावे को हमेशा सही सही रखे और जब हम दुनिया से जाए तो इस मोहब्बत को हमारे लिए आखिरत का जरिया और वसीला और वहां की बुलंदियों का जरिया करार दे। यकीन उस अली ने जंग से तीर में जंग करते करते तलवार रोक के मसल्ला बिछाया, साथियों ने कहा मौला ये जंग है यहां मसल्ला, कल तुम्हें पता नहीं ये जंग क्यों हो रही, किसी नमाज के कयाम के लिए जंग हो रही, किसी नमाज के कयाम के लिए जंग हो रही। करबला के सरजमीन पे बहुत सारे लोग जोर पर शहीद हो चुके हैं, ऐसे आलम में इमाम का एक साथी कह रहा है मौला अव्वल वक्त जरूर हो गया, और इमाम फरमाते हैं खुदा तुझे नमाज गुजारों में शामिल करे, तुझे औकात नमाज याद रखने वालों में शामिल करे। अजीजो हम हर लम्हे अली वाले, हम हर लम्हे हुसैन वाले, हम हर लम्हे गदीर वाले, हम हर लम्हे करबला वाले, और हमें हर उस सिफत से मुतसिफ होना चाहिए जो करबलाई की सिफत है, हमें हर लम्हे उस सिफत से मुतसिफ होना चाहिए जो अली वालों की सिफत है। उसके लिए हमें कुछ करने की जरूरत नहीं, हमें खाली इतना देखना है कि जिन आकाओं से हम मोहब्बत रखते हैं वो आका हमारे किरदार से राजी है कि नहीं, ये हमें देखना है। और बाकी जब हम मर जाएं तो हमारा होगा क्या ये हमें नहीं देखना,
ये तो उन्हें देखना है जिनके नक्श कदम पे चल के हम इस दुनिया से जो है। इसीलिए मैं यहां पर जब ये बात कहता हूं तो ये जरूर कहता हूं कि हम सबकी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी है। लोग कहते हैं, कभी मिसाल देता हूं इस बात की कि पहले जमाने में जब हमारा हिंदुस्तान पाकिस्तान एक था तो आपको आपने भी सुना होगा शायद हमारे यहाँ बहुत ऐसा हुआ है खास तरीके से लखनऊ के पूर्व जवान में कि जब हम मर जाए हम दफन न करें। अच्छा तो न करें तो क्या करें, हमें मजबूत रख देना, वक्त मौका मिले तो कर बना देते। लोग वसीयत करते थे पुरानी दिनों, जब वक्त आ जाए कर बना देते हैं। बात बड़ी अच्छी थी, अपने अकीदे का इजहार था, लेकिन मैं कहता हूं ये जिम्मेदारी हमारी है। ये तमन्नाएं कोई अहमियत नहीं रखती, इसलिए कि कब्रों के पास कब्रें बनवाने में से कुछ हासिल नहीं होता। अगर हासिल होता तो हमसे पहले बहुत सी कब्रें बन चुकी। तो हमारा काम है नजफी और करबलाई आका के शस्त्रों के इशारे पे चलते हुए मौत को गले लगा देना। हम मरे पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, इंग्लैंड में, किसी और जगह, यहां से ले जाना उनका काम है, उनके इशारों पे अमल करना हमारा काम है। उनके काम पे चलते रहना हमारा काम, यहां से ले जाना उनका काम। यहां पे मारी लक्ष्मी बोल भाई बड़ी प्यारी बात कहते हैं, वो कहते हैं कफन को सिर्फ निशानी के मौत ही न कहो कि जिंदगी की साबित करना है कि हम हारी वाले हैं। हमें आखिरी लम्हे में जिंदगी तक यह साबित करना है कि हम जीवित वाले हैं। उसके बाद फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं, वो और होंगे यतीमान मजहब मिल्ला। हमारे सर पे हमारा इमाम आए, हमें फिक्र करने की जरूरत नहीं। कब्र की मुश्किलात को हल करने वाले हमारे पास हैं। आखिरत के मसाइल को कम करने वाले अफराद हमारे पास हैं। इस्लाम के इतने फिरकों में हर फिरका अपने मरने वाले को मरने के बाद मरा समझता है। Come on!
जब अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते तेरे पास आए और उससे पूछे तेरा रब कौन, तेरा रसूल कौन, तेरी किताब कौन, तेरा दीन क्या, तेरे ईमान कौन, फला तखफ वला तहज़न, डरना नहीं परेशान मत हो जाना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाले नबी उनके जवाब में कह देना अल्लाह मेरा परवरदिगार है, मोहम्मद मेरा रसूल है, अली और उनके औलादे ताहिरीन मेरे इमाम है, कुरान मेरी किताब है, इस्लाम मेरा दीन है, काबा मेरा क़िबला है। तवज्जो है मेरे नाले मुहतरम, हम बताते हैं कल जब वो आए थे तब हमने बता दिया था कि जिंदगी किनके रास्ते पे गुजारनी है अज़ाब-ए-क़यामत कह के, आज जब जा रहे हैं तो भूल नहीं गए हो, फरिश्ते आएंगे सवाल करेंगे, याद रखो हम तुम्हें बताए दे रहे हैं, जब सवाल करेंगे ये जवाब दे देना। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहतरम, अपने उस्ताद मुहतरम और इत्तेफाक से मेरे वालिद मरहूम के उस्ताद मुहतरम थे हजरत फखरुल अंबिया आयतुल्लाह वसी मोहम्मद रज़वी, उन्होंने कुछ अशआर कहे तो उसमें शेर भी याद आ गया, वो उसमें बोलते पढ़ दो ताकि उनके लिए भी सवाल हो जाए, ये हमारे लिए खबर की कोई परेशानी नहीं। वो फरमाते हैं दोस्तों ने रख दिया था सुर्रा जो देरे कफन, सुर्रा जो सुर्रा सुर्रा कहते हैं एक एक सलवात दिया मोमिन जिन्होंने गाड़ियां गलत पार्क की हैं उनसे माफ की जाती है कि पुलिस बाहर आपका इंतजार कर रही है, आप जाए गाड़ियां दुरुस्त पार्क करके वापस आए, शुक्रिया। सलवात मोहम्मद वाले बस मेरी बात खत्म हो गई। मैं अपने उस्ताद मुहतरम को शेर आपके सामने पेश करूं, सुर्रा कहते हैं छोटी सी थैली, थैली छोटी थैली कर्बला जो जाते हैं वो जरा सारे थैलियों में क्या लाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं दोस्तों ने रख दिया था सुर्रा जो जेरे कफन, एक चुटकी खाक थी कुछ ऐसी काम आई कि बस, दोस्तों ने रख दिया था सुर्रा जो जेरे कफन, एक चुटकी खाक थी कुछ ऐसी काम आई कि बस। शुक्र है खुदा का हमारे पास ये दौलतें मौजूद हैं ना कि करने की दौलत नहीं, पर दुनिया में कोशिश करें कि परवरदिगार हमें कब्र तक जाते जाते तक अहले बैत ताहिर का हकीकी चाहने वाला मोहम्मद वाले मोहम्मद का हकीकी तरफदार करार दे, ताकि फिर आखिरत को कोई मसला हमारे सामने जाए। और उन्होंने हमारी अजमत हमारी बुजुर्गी हमारी दीदारी हमारी मसलियत के लिए अल्लाह कोई नहीं कर सकता जो उन्होंने किया। मुहर्रम के दिनों में हम जो गुफ्तगू करते हैं ये सब क्यों हुआ, 18 साल का जवान, 32 साल का भाई, 13 साल का भतीजा, दो प्यारे प्यारे भांजे, 6 महीने का ये साथ दोस्त है बाप, ये सब की कुर्बानियां क्यों हुई, ताकि सही दीन हम तक पहुंच जाए, हम गलत रास्ते पे न चले, ताकि आखिरत की कोई सख्ती हमारे सामने ना आए। ये सब कुछ इसलिए हुआ ताकि आखिरत की हर सख्ती से हम महफूज रहे। अजीजो उसके लिए हुसैन ने शुरू से क्या क्या किया, कभी अवन मोहम्मद का लाशा, कभी अब्बास दिलावर के लाशे पे जा रहे, कभी कासिम के लाशे पे जा रहे, कभी अली अकबर का लाशा उठा रहे, कभी हबीब जुहैर सईद का लाशा उठा रहे, कभी मुस्लिम इब्ने औसजा का लाशा उठा रहे हैं, लाशों पे लाशा उठा रहे हैं, सिर्फ इसलिए ताकि दीन खुदा महफूज रह जाए, ताकि शरीयत मोहम्मद की हिफाजत हो जाए। उसके बाद
जिन लोगों को सही तरीके से सूरज के किरणों ने नहीं देखा। आज करबला के हादसे के बाद उनके सरों से चादरें छीन ली और वो प्यार प्यार महरमों के दरमियान फिराई जा रही। अज़ादारा ने मान्य आलिम हम एक मरहले की तरफ मैं इशारा करूं, ये मामूली बात नहीं है। अहले बैत के लिए मर जाना बड़ी बात नहीं थी, आले मोहम्मद के लिए शहीद हो जाना बड़ी बात नहीं थी। मीनहाल के कहने पे इमाम मौला के तक हुई है ना, इमाम के मीनहाल को लिए इंसाफ नहीं। याकूब का एक बेटा मरा था, गायब हुआ था, शहीद मरा नहीं था, शहीद नहीं हुआ था। इतना रो आंखें सफेद हो गई, मेरे 18 यूसुफ एक दिन में मुझसे जुदा हो गए। तो कभी हम रोते हैं तो तुम कहते हो कितना रोएंगे। तो मीनहाल ने एक बात कही, बोला शहादत आपके लिए शहादत है। ईमान के रखे इंसाफ ने किया, अरे शहादत हमारे लिए शहादत है। मर जाना कोई बड़ी बात नहीं, अहले बैत के लिए मुकद्दरात इस्मत और तहारत, उनके पर्दे पे बात आ जाना, उनकी अजमत पे बात आ जाना, ये बहुत बड़ी बात थी। इसका अंदाजा आप वहां से लगा सकते हैं, 19वीं को जब एक गलीम में लपेट के हजरत हसनैन मेरे आका के जिस्म अथर को लेकर घर जा रहे हैं, तो मौला फरमाते हैं हसन इन दोस्तों से कह दो चले जाए, नहीं है फिर क्या इनसे कह दो चले। बार बार कहने में जब नहीं के जाने वाले घर करीब आ गया, इमाम फरमाते हैं हसन इनसे कह दो चले जाए, मुझे इस आलम में देख के मेरी बेटियां चीख मार के रोएंगी, मैं नहीं चाहता मेरी बेटियों की आवाज ना महरमों के कानों में जाए। यह है आले मोहम्मद के घराने में इज्जत नामूस का मसला। बाजीजों दो चार जुमले आके खिदमत को गुजारिश करूंगा और खिदमत तमाम कर रहा हूं कि इज्जत नामूस अहले बैत के लिए कितनी अहम चीज है। बीबियां कैद से आजाद होकर मदीने आ गई, काफी अरसा गुजर गया। एक दिन जनाब अब्दुल्ला इब्न जाफर ने चौथे इमाम से कहा, सैयद सज्जाद आपकी फूफी आई मगर अभी घर नहीं है। ये बात ज़ैनब औलिया मकाम को पहुंची, आप आमादा होकर अपने शौहर के घर गई, जो ही घर की चौखट के अंदर कदम रखा चीख मार के जमीन पे बैठ गई, वाह मोहम्मद वाह अलिया वाह हुसैन। एक एक शहीद को याद किया, करबला का सहरा, वहां की तपिश, वहां की प्यास, बच्चों के लतश याद आए, दो नन्हे नन्हे औनों को अम्मत के खाली को सन्ने रो
रोजादारों रोने के दिन बहुत कम होते हैं। तलब के पूछा जाए ना कि तुम्हारे पास नील के निशान कैसे हैं? मैं आवाज दे रही हूं अब्दुल्ला भैया की शहादत के बाद सैमों में आग लगी। हमारे सबसे ज्यादा छीनी बच्ची बच्चों को तमाशे मारे गए। हमें बेकदाबा ऊंटों पर सवार किया गया, उन्हें मजरूमों में ले जाया गया, दरबारों से घुमाया गया, कशा कशा खिलाया गया। अदालत ने इमाम अली मकाम ज़ैनब जब बयान कर रही थी, गैरत के मारे अब्दुल्ला का जिस्म पूरा थर थर कांप रहा था। ज़ैनब का रुकी अब्दुल्ला को पता न चला, जिस्म वो ही कांप रहा है। काफी देर के बाद जब जिस्म की थर थर रुकी है, अब्दुल्ला आहिस्ता कदम बढ़ा के जनाबे सैयदे सज्जाद के पास गए। इमाम आपने मांगने लगते हैं, इजाजत है हम शाम चले जाए। अचानक इस सवाल पे चौथे इमाम ने सबसे पहले तक अब्दुल्ला को देखा। वो अचानक शाम के जाना चाहते हैं, असल बात को छिपाते हुए अब्दुल्ला ने कहा, वहां हमारी नबी को जाएगा थे, उम्र का आखिरी सोलह हम गुजरना चाहते हैं। तो फिर सबसे पहले तक देखा,